बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे मिजाज हैं आप सबके। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और ठीक होंगे। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। दोस्तों, ये एक ऑटोमेटिक मुहाफ़िज़ स्विच है जो स्टेबलाइज़र की जगह पर आप फ्रिज के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके अलावा आप एलसीडी या फिर एसी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपके पास वोल्टेज पूरे हों 220 तो आप ये मुहाफ़िज़ स्विच लगा लें। उससे आपकी बिजली का जो खर्च है वो कम हो जाएगा। इसको हम उल्टा करके देखते हैं तो इसके ऊपर लिखा हुआ है वोल्टेज 260 आने की सूरत में मुहाफ़िज़ हाई शो करेगा। वोल्ट 150 आने की सूरत में मुहाफ़िज़ लो शो करेगा। आपकी इस्तेमाल शुदा फ्रिज एलसीडी बंद हो जाएगी। रेड बटन एलसीडी पर सेट करने से आपका इस्तेमाल शुदा फ्रिज या एलसीडी 10 सेकंड बाद ऑन हो जाएगी। रेड बटन 3 मिनट पर सेट करने से आपकी इस्तेमाल शुदा फ्रिज या फिर एलसीडी 3 मिनट बाद ऑन होगी। इसको लगाने का तरीका जो है वो आप किसी भी प्लग के अंदर ये स्विच इन कर सकते हैं और जो आउट की साइड होगी वो हम यहाँ पे लगा लेंगे स्विच। अब हम इस स्विच को ऑन करते हैं, मुहाफ़िज़ स्विच को। ये जैसे ही ऑन हुआ तो ये 10 सेकंड बाद ऑन हो जाएगा। ये हमें बता रहा है कि हमारे पास 228 वोल्ट आ रहे हैं। ये आप देख रहे हैं कि जैसे ही इसके वोल्टेज अप होंगे तो ये ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाएगा। ये आप देख रहे हैं, आपको डिस्प्ले पे हाई शो नज़र आ रहा होगा। इसका मतलब इसके वोल्ट जो हैं हाई हो गए हैं, इस वजह से आपको डिस्प्ले पे हाई शो कर रहा है। अब हम इसको एक दफ़ा ऑफ़ करेंगे। ऑफ़ करने के बाद हम इसके ऊपर एक बल्ब लैंप लगाएंगे और इसको हम ऑन करेंगे। जैसे ही 10 सेकंड इसके मुकम्मल हो जाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली ऑन कर देगा। नाइन 8 7 6 5 4 3 2 1 ये इसने ऑटोमेटिकली ऑन करवा दिया है। अब जैसे ही इसके वोल्टेज कम हो गए तो ये फिर भी आप देख रहे हैं कि 148 पे इसने कट ऑफ कर दिया है। और ये जो आपको नज़र आ रहा है 3 मिनट, ये जो आपको 3 मिनट का ऑप्शन नज़र आ रहा है इस साइड पे, हम इसको करके एक दफ़ा ऑफ करके ऑन करेंगे तो इसके 180 सेकंड स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ से हम वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं कि जैसे ही इसके 180 सेकंड मुकम्मल हो गए 3 मिनट, उसके बाद इसने हमें आउटपुट देना सप्लाई स्टार्ट कर दी है। और इसका एक और भी फ़ायदा है कि जब आपकी लाइट बार बार आ जा रही हो तो ये फिर भी ये हमारी लाइट के झटके लग रहे हैं, बार बार कभी आ रही है और कभी जा रही है, इसके बावजूद भी ये
हमें 10 सेकंड के बाद ही आउटपुट देगा। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इंशाल्लाह इसी तरह एक नई वीडियो के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़।